सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें लेटेस्ट फूड ब्लॉग देखने के लिए। वेलकम टू डिलीशियस फूड इंडिया। आज हम आए हैं सरदार जी मीट वाले। सो गाइज़, यहाँ पे आने का रास्ता मैं बताती हूँ। यहाँ पे 2 मेट्रो स्टेशन पास में, एक है न्यू दिल्ली स्टेशन और एक है 30 हज़ारी, और सदर बाज़ार रेलवे स्टेशन के पास है। और आप यहाँ से दोनों मेट्रो स्टेशन से ई रिक्शा आते हैं, यहाँ पे 10 रुपये लेते हैं। लेकिन मैं एडवाइस देती हूँ कि चल के आना ज़्यादा बेटर है। यहाँ पे मुश्किल से 15 मिनट का रास्ता है, लेकिन हम ई रिक्शा से आए हैं तो हमें ज़्यादा टाइम लग गया। तो आप लोग चल के आना यहाँ पर। और जो शॉप है ये जस्ट मेरे पीछे दिख रही होगी आपको कि यहाँ पे कितनी भीड़ है, यहाँ पे कितने सारे लोग हैं। मैं भी इनसे बात करूँगी कि यहाँ पे क्या क्या मिलता है, कब से शॉप है और क्या प्राइजेज़ हैं यहाँ के, और मैं भी टेस्ट करके बताऊँगी कि कैसा टेस्ट है। आओ चलते हैं। आप यहाँ पे कब से आ रहे हैं? हम तो पहली बार यहाँ पे आए हैं और सरदार जी की दुकान देखें तो भाई भीड़ लगा हुआ है, सोचे भाई यहाँ पे खाना खाएं। कैसा लग रहा है आपको यहाँ का खाना? खाना तो अच्छा लग रहा है। हाँ, तो ये तो पहली बार इनके दुकान पे हम आए हैं और खाना खा रहे हैं। तो अगर मैं आपसे मांगूँ 10 में से रेटिंग आप कितनी देंगे? ये 10 में से 10 में से कम 8% तो मिलेगा ही। मतलब बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ का खाना। आप कब से आ रहे हैं यहाँ पे? 3-4 साल हो गए। 3-4 साल हो गए। कैसा लगता है आपको यहाँ का टेस्ट? बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया। आप सबसे ज़्यादा यहाँ पे आके क्या खाते हो? चिकन। अगर मैं रेटिंग्स मांगूँ 10 में से तो कितने देंगे? फुल। तो गाइस, बहुत अच्छे रेटिंग्स मिले हैं यहाँ पे। मैं भी अब टेस्ट करने जा रही हूँ। अब मैं भी भैया को अपना ऑर्डर देती हूँ। आपकी शॉप को कितना टाइम हो गया? मैम ऐसा है, मेरे फादर साहब के टाइम में चल रही है। इतनी पुरानी शॉप है ये। अच्छा, क्या क्या मिलता है आपकी यहाँ पे? राइस है, मटन है, चिकन है, कीमा कलेजी है, रोटी है। क्या क्या प्राइजेज़ हैं इनके? मटन हाफ प्लेट 180 का है, चिकन 220 का है, एंड राइस एंड ग्रेवी 100 रुपीज़ का है, और कीमा कलेजी हाफ 180 का है, और सूप का गिलास 30 रुपीज़ का है। तो इतना सारा जो आइटम है आपके यहाँ कौन बनाता है? अपने हाथ से है, अपने हाथ से। अच्छा, तो भैया आप हमारा चिकन राइस और मटन रोटी कर दीजिए।
गाइस ये हमारा आ गया है मटन, जो दिखने में इतना टेस्टी लग रहा है। इन्होंने हमें 2 पीस दिए हैं बड़े बड़े, और ये है रोटी, ये है प्याज और चटनी, और ये है नींबू, और ये है चिकन और चिकन कढ़ी और चावल राइस। ले लो अब। बहुत टेस्टी है, इसका ग्रेवी भी बहुत टेस्टी है। इन्होंने मसाला बहुत अच्छे से बना रखा है, ना ज़्यादा स्पाइसी है। खाने में तो बहुत अच्छा लगा है, बहुत अच्छा है, और जो इसके पीसेस है ये भी बहुत अच्छा और सॉफ्ट है। बहुत अच्छे से इसको बनाया गया है, पकाया है इसको, मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। और अगर मैं इसको 10 में से रेटिंग दे दूँ तो 4 देती हूँ। बहुत ज़्यादा सच में बहुत टेस्टी है ये। अब मैं जा रही हूँ चिकन ट्राई करने। मटन का ये है 180 और चिकन का है 230। पहले मैं रोटी के साथ ट्राई करने वाली हूँ, फिर मैं राइस के साथ ट्राई करूँगी। तो अब मैं ये चिकन जो है रोटी के साथ, रोटी चिकन के साथ ट्राई करने वाली हूँ। ये लिया मैंने इतना बड़ा पीस। मैंने खा लिया। बहुत टेस्टी है, उन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से बनाया है। ट्राई करने वाली हूँ। मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है इसे खाने में। जो उन्होंने चिकन है बहुत अच्छे तरीके से बनाया है, बहुत सॉफ्ट है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा है, लाजवाब एकदम। मैंने यही वाला ग्रेवी इसमें लिया है, क्योंकि इनकी जो ग्रेवी होती है गाइस वो सेम ही होती है। टेस्टी है सच में, स्पाइसी है थोड़ा लेकिन बहुत टेस्टी है। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से इसे बनाया है। इसके साथ और मज़ा आ रहा है, थोड़ा स्पाइसी है और इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी है। जो चिकन है ये भी बहुत सॉफ्ट है, एकदम फ्रेश है। और मैं दोनों को 10 में से 10 रेटिंग्स देती हूँ, क्योंकि ये दोनों ही बहुत टेस्टी लगे मुझे तो।
और मैंने भी ट्राई किया, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोग भी बताना मेरे को वीडियो में कि कैसा लगा आप लोग को अगर आप यहाँ पे ट्राई करने आओ। तो गाइस अब तो मैं इसे ख़त्म करने वाली हूँ दोनों को। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और यहाँ पर आए टेस्ट करें और हमें कमेंट में भी बताएं कैसा लगा आपको। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें प्लीज़ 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 प्लीज़।